हेलो गाइस, आप लोग कैसे हो। तो फाइनली मैं जो फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था वॉलपेपर वो आ गया है। तो इसका अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और कैसे वॉल में लगाएंगे। मेरा मामा है, मामा भांजा मिल के लगाएंगे। कैसे होता है आप लोग देख लीजिए। फ्लिपकार्ट से आया है, या अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। ऐसे पैकेजिंग आया है, आप लोग देख सकते हैं। ऐसे पैकेजिंग आया है फ्लिपकार्ट की तरफ से। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। ऐसे ही आया है, आप लोग देख सकते हैं। ऐसे ही पैकेजिंग आया है फ्लिपकार्ट की तरफ से। मैं जो वॉलपेपर बनाया था ऐसे आया है। फाइनली हम ओपन कर रहे हैं और देख रहे हैं कैसे क्वालिटी क्या है और आप लोग कैसे इसको वॉल में फिट करेंगे, पूरा प्रोसेस दिखाएंगे। ज़्यादा इसका रेट नहीं है, ये 199 में मेरे को मिला है। 24 स्क्वायर फीट मिला है। 199 में 24 स्क्वायर फीट, मतलब लगभग 200 रुपये में 24 स्क्वायर फीट आप फिटिंग कर सकते हैं। तो जिस फ्रेंड को लेना है तो आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए कैसा लग रहा है, कैसा ठीक हुआ कि नहीं है। और आप लोग अगर लेना है तो आप लोग जाके मेरा फ्लिपकार्ट में जो फ्लिपकार्ट का लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा मेरा, आप लोग वहाँ से बाय कर सकते हैं। और चैनल को अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, हम बेल आइकन को भी दबा दो, क्योंकि जब भी मैं वीडियो बताऊँगा तो आप लोग के पास पहुँच जाए और आप लोग देख पाए। मैं जितना चाहूँगा टेक्निकल वीडियो बनाऊँगा। टेक्निकल वीडियो पर्पज़ से ही ये मेरा चैनल है। तो मैं जितना चाहूँगा टेक्निकल वीडियो बनाऊँगा। तो देखिए अभी चल रहा है, काम चल रहा है। फर्स्ट स्टेप चेकिंग, जब मापिंग हो रहा है, काटिंग होगा, उसके बाद फिर फिटिंग चालू हो जाएगी। आप लोग पूरा वीडियो देखते रहिए कैसे फिटिंग होता है, कैसे मतलब कटिंग होता है, सब आपको पता चल जाएगा। ऐसे माप कर लिया, अभी कटिंग होगी। कटिंग होने के बाद फिर आपको दिखाएंगे कैसे क्या होता है। तो फ्रेंड लोग देख सकते हो, मैं अभी कटिंग चल रहा है। कटिंग के बाद फिर फिटिंग चालू हो जाएगी। तो जो फ्रेंड नया आ रहे हो प्लीज़ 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 सपोर्ट करो, सब्सक्राइब कर दो, कमेंट करो, क्योंकि मैं जितना चाहूँगा नया नया वीडियो लेके आऊँगा। और मैं चाहूँगा मेरा जो जितना फॉलोअर फ्रेंड है सबको मेरा वीडियो दिखे। और मैं अनबॉक्सिंग भी करूँगा और रिव्यू भी करूँगा और कैसा लगता है देखने में सब कुछ दिखाऊंगा। देखिए मैं पूरा वीडियो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, कैसे कैसे कटिंग करता हूँ, कैसे कैसे लगाना है, सब कुछ दिखाऊंगा। मतलब A to Z दिखाऊंगा। ये मैं फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था और फ्लिपकार्ट से आया है। लगभग 3 से 4 दिन टाइम लग गया आने में। और डिलीवरी बॉय मेरे शॉप पे दे के गया। देने के बाद ऐसे ही ओपन करना होगा। जैसे मोबाइल का जैसे स्टिकर रहता है, इसमें ही आठा भी है, डुअल है। इसमें आपको ओपन कर लेना है। आप ओपन करने के बाद आपको ऐसे ही पहले एक साइड में फिटिंग कर लेना है। फिटिंग करने के बाद धीरे धीरे आपको ऐसे लगाते जाना है। आपको लगाते जाना है।
एक साइड से अच्छे से फिटिंग करके लगाना है, क्योंकि अगर आप अच्छे से नहीं लगाएंगे तो फिटिंग होने में ठीक ठाक नहीं होगा, दिक्कत होगी। मामा हो जाओ मस्ती कर रहे और लगा रहे, देख सकते हैं। ऐसे चालू फिटिंग लग रहा हूँ। देखिए एक आदमी लगा नहीं पाएंगे, 2 आदमी का ज़रूरत है, नहीं तो फिर ये ख़राब भी हो जाएगा। एक बार लग जाएगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगा उसमें, और फिटिंग ठीक ठाक फिटिंग नहीं होगा। इसीलिए जो भी लगाएगा 2 आदमी रहिए, नहीं तो 3 आदमी तो परफेक्ट होगा। और वॉल को पहले अच्छे से पोंछ लेना चाहिए, पोंछ लीजिए जितना भी, और पोंछने के बाद उसको ओपन करिए और धीरे धीरे करके सेटिंग करके फिटिंग करिए। चलिए मैं पूरा वीडियो दिखा रहा हूँ, इसी कारण वीडियो भी थोड़ा लंबा हो रहा है, क्योंकि आप लोगों को दिखे कि कैसे इसको फिटिंग करना है। क्योंकि बहुत सारा आदमी है कि शॉपिंग तो कर लेते हैं, लेकिन पता नहीं है कैसे इसको फिटिंग करना है, क्या करना है। इसीलिए मैं ठीक ठाक दिखा रहा हूँ आप लोग को कैसे फिटिंग करना है, प्रॉपर्ली पूरा फिटिंग हो जाएगा। नहीं तो फिर आप लोग ख़रीद लेंगे और लगा नहीं पाएंगे, फिर बोलेंगे मातिम भाई क्या वीडियो बनाया, हम लोग ख़रीद लिया फिर भी लगा नहीं पाए, समझ नहीं पाया। इसी कारण हम देखिए ऐसे धीरे धीरे करके लगाना, नहीं तो फिर उसमें बबल आ जाएगा अंदर में। धीरे धीरे करके ऐसे फिटिंग करना है, बबल आ जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If
you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
आप लोगों को कैसा देखने में लग रहा है आप देखिए और कमेंट कीजिए कमेंट सेक्शन में। और आप लोग चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरह का वीडियो अनबॉक्सिंग वीडियो ले आता रहूँगा। तो आप लोग ये सब देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। तो ओके, बाय बाय, टाटा।